दोस्तों, क्या आप लोग भी लक्ष्य गेमिंग मिक्सर भाई और विनीत वाईटी जिसे साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करना चाहते हैं? अरे हाँ भाई हाँ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करना सिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करने से पहले आप सभी साउंड इफेक्ट्स को सुन लें। अगर आपको भी यह साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी। वहां आकर मुझे मैसेज करें, मैं आपको पूरी लिंक दे दूंगा। और हाँ, मुझे सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों।